अभी एक आईफोन 13 आया मेरे पास। आईफोन 13 का मसला ये था कि बैकअप नहीं दे रहा। कस्टमर ने हमसे 2 महीने पहले बैटरी चेंज करवाया था। हमने उसे 6 मंथ की गारंटी दिया है, ट्रस्टेबल काम करके दिया था। भैया को बोला भी था कि जिस टाइम आपको बिठाते टाइम जिस तरह से बात कर रहा हूँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आई तो वैसे ही कंडीशन में आपसे बात करूंगा और वैसे ही सर्विस दूंगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग वैसे ही सर्विस देते हैं। ये आईफोन 13 की बैटरी का प्रॉब्लम था। ये डेट आप देख सकते हो, डेट बताओ। 2 तारीख 11 महीना 2025 की डेट है। ये हमने कस्टमर को दिया है, इसकी वारंटी दिया है। वारंटी देने का मतलब ये होता है कि उसकी सर्विस भी देना चाहिए। तो आपके भी अपने मोबाइल है, एंड्रॉइड हो या आईफोन हो, जिसपे बैटरी चेंज करवाना है तो मेरी शॉप पे जरूर विजिट कीजिए। जो बोलूंगा वही डालूंगा, जो चीज की सर्विस की गारंटी दूंगा, गारंटेड काम करते हैं हम लोग। तो यहाँ नहीं आमच्या बरोबर मोबाईल रिपेअर करा।